Hello everyone, in this chapter we are going to discuss about the questions and answers. This is chapter Birth, written by A.J. Cronin. So question number one here is, I have done something, oh God, I have done something real at last. Why does Andrew say this? What does it mean? So Andrew जो है, ये जो last lines है text की, ये lines जो है वो क्यों बोलता है, क्यों ऐसा कहता है, उसका क्या मतलब है ये बोलने का. Andrew, the protagonist of the story Birth. Protagonist होता है जो story का hero होता है. Utters these words as he is able to bring a stillborn child back to life, which seemed impossible in the beginning. The child is born still to the wife of Joe Morgan. But after feverish efforts, Andrew is able to bring the child back to the life. He utters these words out of deep satisfaction on achieving the seemingly impossible task. It means that Andrew has been able to do something wonderful. He has been able to apply whatever he learned in the medical textbooks and even beyond that. It is really a great achievement for Andrew. The above words means that a doctor is a medium through which God or Almighty grants life to the patients. Andrew acknowledges this fact in the above quoted words. तो हमने इस आंसर में पढ़ा कि एंड्रयू बीइंग ए हीरो ऑफ द स्टोरी बर्थ ये वर्ड्स इसलिए बोलता है क्योंकि जो बच्चा है वो स्टिल बॉर्न है, लाइफलेस है, उसको वापस मतलब लाइफ में लाना इट वॉज रियली इम्पॉसिबल बिकॉज दैट चाइल्ड वॉज सफरिंग फ्रॉम एस्फेक्सिया फैलिडा. सो जब उसको पता चल जाता है कि इसको ये प्रॉब्लम है और जो उसने टेक्स्ट बुक से लर्न किया है और जो उसको प्रैक्टिकल नॉलेज थी उस नॉलेज से उसने इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए वट एवर एफर्ट्स ही कुड डू ही हैड डन और ये इम्पॉसिबल टास्क जो है ये पॉसिबल हो जाता है और बच्चा जो है वो फिर से लाइक रिवाइव्ड कर पाता है अपने आप को. सो इसलिए एंड्रयू जो है वो थैंक्स बोलता है बिकॉज ब्लेनली जो उनका एरिया है, जो उसकी सिटी है, वहाँ पे उसको इससे पहले इसकी अवेयरनेस नहीं थी कि वो एक अच्छा डॉक्टर बनेगा और जब वो एफर्ट्स करता है और सक्सेसफुल अटेम्प्ट हो जाता है और उसके बाद उसको ये लगता है कि उसने एट लास्ट रियल में अपने लाइफ में कोई अच्छा काम किया है. So this is question number two. There lies a great difference between textbook medicine and the world of practicing physician. Discuss. So यहाँ पर यह पूछा गया है कि दोनों चीज़ों में बहुत ज़्यादा difference है textbook medicine और world of practicing physician. मतलब textbook medicine और जो practical world है एक physician का, इन दोनों चीज़ों में difference है, उस चीज़ को अपने डिस्कस करना है. सो देयर लाइज अ ग्रेट डिफरेंस बिटवीन टेक्स्ट बुक मेडिसिन एंड द वर्ल्ड ऑफ प्रैक्टिसिंग फिजिशियन. टेक्स्ट बुक मेडिसिन इज़ प्योरली अ साइंस वेयर एज ट्रीटिंग अ पेशेंट इज़ एन आर्ट. द वर्ल्ड ऑफ प्रैक्टिसिंग फिजिशियन रिक्वायर्स अ डिफरेंट सेट ऑफ स्किल्स एंड नॉलेज. टेक्स्ट बुक मेडिसिन नो डाउट्स प्रोवाइड्स द कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क फॉर द ट्रीटमेंट बट नो डॉक्टर कैन ट्रीट अ पेशेंट विदाउट द यूज ऑफ हिज और हर इंट्यूटिव practices. In the story Birth, the way Andrew brings back life in the stillborn child is a testimony to this fact. The nurse at first dumps the child thinking it to be dead. But Andrew takes a chance that the miracle happens. In the beginning, applies his textbook knowledge, but the child does not recover. He does not lose heart. He applies his own method and the miracle then happened. Treatment is science and beyond. It is both a science and an art. The story Birth is a realistic fiction. In other words, the element of the story has been taken from real life experiences and woven in the fabric of fiction. So, ये second question का answer है कि दोनों चीज़ों में बहुत difference है textbook knowledge या textbook medicine के बीच में और practicing physician के वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है. अगर हम टेक्स्ट बुक की बात करें तो टेक्स्ट बुक जो है एक प्योरली साइंस है, जबकि एक पेशेंट को ट्रीट करना
उससे डील करना ये एक आर्ट है, एक कला है, एक स्किल है। सो इस में हमने ये बात की कि अगर जब तक एंड्रयू बीइंग ए डॉक्टर वो अपने एफर्ट्स लगा रहा था कि पहले तो एंड्रयू जब अपना टेक्स्ट बुक मेडिसिन जो उसने नॉलेज गेन किया है वो अप्लाई कर रहा था तो जो भी पॉसिबिलिटीज़ थी वो उसको दिख नहीं रही थी, ही वॉज़ होपलेस। लेकिन थोड़ी देर के बाद जब उसको लगता है कि अपनी इंट्यूशंस पे काम करना चाहिए, तब जाके उसने केस स्टडी किया होता है अपनी लाइफ में डॉक्टरेट की पढ़ाई करते हुए, तो जब उसको वो केस याद आता है कि प्रॉब्लम जो है वो एस्केफेसिया फैलिडा की हो सकती है, तो उसने वो नॉलेज जब इस बच्चे के ऊपर अप्लाई किया तो मेरेकल जो है वो हो गया। बच्चे को जो है वो एक जर्क लगता है और उसको धीरे धीरे सांस जो है वो आना शुरू हो जाती है। उसकी जो वाइट स्किन होती है जिसको टैलो बोला है यहाँ पे, वो पिंकिश हो जाती है बिकॉज ऑफ द मोमेंट्स। और पहले जो बॉडी लग रही थी दैट इज़ जस्ट लाइक ए लिम, अभी वो बॉडी जो है वो शो कर लगना शुरू हो जाती है कि उसके अंदर हड्डियाँ हैं, वो एक मसल का पीस नहीं है। सो दिस इज़ ऑल वी हैव रेड इन दिस चैप्टर। इन सेकेंड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन इज़ नॉट दैट मच इम्पॉर्टेंट, एंड इफ़ यू वॉन्ट टू राइट यू कैन राइट द रियल लाइफ एक्सपीरियंस इफ़ यू हैव इनकाउंटर्ड एनी बडी इन योर लाइफ दैट ही और शी हैज़ ट्रांसप्लांटेड द ऑर्गन्स। और अगर आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं है इसके रिगार्डिंग तो यू कैन लीव दैट क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन जो हैं दे वॉन्ट कम इन एग्जामिनेशन। थैंक यू सो मच। ऐसी और वीडियोस के लिए यू कैन ट्यून दिस चैनल, यू कैन सब्सक्राइब दिस चैनल, एंड थैंक यू फॉर योर सपोर्ट।